इतना बड़ा बांस दिए है, मतलब इतना बड़ा बांस में बिरयानी आया है वे। दोनों तरफ से सील है भाई बम्बू का, आज बम्बू को ही सील कर दिया गया है जी। यो भाई जेन्युइनली बता रहा हूँ, बहुत गर्म है यार। बम्बू जहाँ लगता है वहाँ खराब हो जाता है। ये वाला प्लेट में निकालते हैं इस बम्बू से बिरयानी। अब इस प्लेट में निकाला जाए इस बम्बू मटन बिरयानी को। ओह कैसे निकलेगा भाई? ओ भाई बहुत गर्म है यार। भाई इस साइड से तो निकल नहीं रहा, लग रहा है इस साइड से भी निकालना ही पड़ेगा यार, कोई ऑप्शन। अरे यार इधर तो ऑप्शन ही नहीं निकालने का। मटन का पीस निकलो यार बम्बो। ओ भाई मैं सच बता रहा हूँ, ये बिरयानी को मैंने कितना क्या नहीं किया, कितना कुछ नहीं किया, बट ये निकल ही नहीं रहा था। ऊपर से बम्बू इतना गर्म है कि ऐसा लग रहा है कोई पीछे बम्बू डाल दिया है। ये बिरयानी और ये बांस का दाम टोटल लगा